दोस्तों ये अपना स्टूडियो तो आपने देखा ही है, लेकिन हम आज बात करेंगे अपनी आरसी केटीएम के बारे में। इसमें है ना कोई एक प्रॉब्लम क्रिएट हो गई है, वो क्या है पता नहीं चल रहा। मैं आपको बताता हूँ। पहले ना हम अपना हेलमेट और बैग ले लेते हैं। बाज़ार जाना है आज, इसका सोल्यूशन निकलवा के लाना है। बैग ले लिया, हेलमेट भी ले लें और मैं दिखाता हूँ आपको क्या है वो प्रॉब्लम। मेरे को समझ में नहीं आ रहा वो है क्या प्रॉब्लम एक्चुअली। ये है ना, यहाँ से या तो डिस्क में से, इसका जो फ्रंट का डिस्क है इसमें से आवाज़ आ रहा है कुछ, या फिर इसमें से कुछ इंजन में से या कहीं और से आवाज़ आ रहा है। जब बाइक चला रहा हूँ 80 या 60 या 50 की स्पीड पे, फिर क्लच दबा लेता हूँ तो आवाज़ आती है, खच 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 की आवाज़ आती है पहिए में से। या तो इसमें से डिस्क में से आ रहा है, या आई डोंट नो किस में से आ रहा है। दिखाते हैं मिस्त्री को, लोकल मिस्त्री पे दिखाते हैं पहले, फिर चलेंगे कि बाज़ार अगर नहीं सॉल्यूशन मिलता है तो। चलो चलते हैं। अपना हेलमेट का कैमरा चालू हो गया और ये ना गंदी भी हो रही है, शायद इसकी वजह से भी हो सकती है आवाज़ जो आ रही है, क्योंकि बारिश का मौसम है। देखते हैं क्या प्रॉब्लम निकलती है। अपन गाड़ी पे सवार होकर चलते हैं भाई। और भाई धूप निकली है अभी आधा घंटा पहले धूप इसलिए निकली है, 38 से 30-35 घंटे हो गए। यानी कल भी पूरे दिन नहीं निकली थी धूप, और परसों भी शायद थोड़ी बहुत निकली थी शाम के टाइम में ही, और आज निकली है भाई शाम के टाइम में, यानी 30-35 घंटे बाद सूरज भाई के दर्शन हुए हैं मिस्त्री भाई की दुकान पर। अगर मुझे तो ऐसा लग रहा है यहाँ तो सुमसाम है सब। किधर गए मिस्त्री साहब? इसका अगला है ना, देखो क्या आवाज़ कर रहा है, कुछ आवाज़ आ रही है खचर खचर की, अगली साइड से आ रही है। या तो एलो व्हील में कुछ, या इसका जो डिस्क है उसमें से आ रही है। इसका ब्रेकिंग सिस्टम खोल रहे हैं मिस्त्री साहब, देखो क्या प्रॉब्लम निकलता है। इन्होंने वॉशिंग वगैरह करके देख लो, कहीं मिट्टी विट्टी हो वो तो निकाल के देख ली, लेकिन प्रॉब्लम का भी सॉल्यूशन मिला नहीं। कैसे हैं भाई डिस्पैड? सही है ना? वो मैं बोल तो रहा था, अभी 2 दिन पहले भी खुलवाई थी तो वहाँ वो उनकी पकड़ में नहीं आया ये। और आप अपने तरीके से देख लो, अगर आता है तो ठीक है, वरना तो यार ये सर्विस सेंटर ले जानी पड़ेगी फिर। देखो इन्होंने कस तो दिए हैं, डिस्क ब्रेक किए हैं सही, देखो होते हैं कि नहीं। ट्राई मारने चलते हैं। आई थिंक मुझे लग रहा है कि आ रही है, अभी आवाज़ आ रही है भाई। अब ये मुझे ना मिस्त्री पकड़ पा रहे हैं इसको, ना मैं पकड़ पा रहा हूँ कि आवाज़ इसमें से आ किधर से रही है। ब्रेक चेक कर लिया अभी, अब देखो या तो चेन वैन देखते हैं। अभी तो आ रही है लेकिन आवाज़, कोई सॉल्यूशन है नहीं इसका। वापस लेते हैं बाइक को। देखो आपको आ रही हो, शायद आ रहा है आपको, शायद महसूस हो रहा हो। अभी नहीं भैया, अभी तो वही है, सेम सिचुएशन है, वो ये सेम है। वाले कैट चेंज करेंगे, आवाज़ तुम्हें लग रही है ना, तो कोई कैसी आवाज़ ना, कुछ धक्का चल रहा हो, कुछ भी धक्का नहीं चल रहा भाई। जब 50 से ऊपर स्पीड में जाती है ना, बहुत ही बुरी लगती है आवाज़। क्लियर आती है इस पर। तो पैड है ना, जब पैड और प्लेट से चिपक के चलते हैं हल्के से, जो सर्विस भाई पहले भी तो मैं ही चला रहा था, पहले भी तो नोटिस होती मुझे ये आवाज़। मेन चीज़ ये है कि ये चलो क्या भाई, तुमने नहीं ली है या तुम्हारे हाथ में आई है तो तुम्हें लग रहा है ऐसा। ऐसा कुछ नहीं हो सकता है कि चली भी जाए आवाज़ चलते चलते है। हाँ हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। देखो कल या परसों में जाना है सर्विस सेंटर। तुम्हारे दिमाग में लग रहा है ना कुछ चीज़, मुझे कुछ नहीं लग रहा, मुझे सिर्फ ये लग रही है आवाज़ आ रही है। मुझे कुछ नहीं लग रहा, लग के चल रहा है वो तुम्हारा। मैं प्लेट से लग के चल रहे हैं, मुझे सिर्फ ये लग रहा है कि आवाज़ क्यों आ रही है। कंपनी आओ ना, उससे इतना बोलना तो भाई साहब ना आवाज़ आ रही है सर्विस की, ठीक है, फिर वो बताएगा तुम्हें सारी बात। चलो हम जो बता रहे हैं ना ऐसे वो बताएगा। चलो भाई, यहाँ तो भैया पे सोल्यूशन मिल नहीं पाया इसकी ब्रेक का जो आवाज़ आ रहा है। बाज़ार में देखते हैं, अगर मिलता है सोल्यूशन तो ठीक है, वरना तो परसों या कल में जा रहे हैं सर्विस सेंटर, वहीं इसका सोल्यूशन मिलेगा। क्योंकि मुझे लगता नहीं कि सर्विस सेंटर से पहले इसका सोल्यूशन मिले, क्योंकि आवाज़ है ना बहुत
वियर्ड लग रहा है यार वो जब आती है, स्पीड पे चलाता हूँ 50 से ऊपर जब स्पीड पे निकलती है बाइक, तो क्लिच दबा लूँ तो ऐसा लगता है कि खचर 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 का आवाज़ अब मेरा को यार इरिटेट कर देती है कभी कभी। तो ऐसा है। अब यार बाइक अगर आप भी लोग ऑन करते हो, कोई ना कोई बाइक तो ऑन करते होंगे, तो यार ख्याल रखो अपनी बाइक का, क्योंकि बाइक अगर शौक़ रखते हो बाइक का तो भाई बाइक की केयर भी करना बहुत ज़रूरी है। केयर को लेकर हम बात करेंगे 2-3 बातों में, 2-3 चीज़ों के बारे में। वो ये है कि सबसे पहले तो अपनी चेन को हमेशा ल्यूब रखो भाई, क्योंकि सूखी चेन चलती है तो आपका चेन सेट भी बहुत जल्दी ख़राब हो जाएगा भाई। और ओवर ल्यूपिंग ना करें, जो ओवर ल्यूब कर लेते हैं हम बाइक को चेन को, तो वो भी ना करें, क्योंकि फिर वो रिम पर आकर उस ल्यूब लगता है तो वो भी बुरी लगती है। तो थोड़ा थोड़ा करें, 100-150 किलोमीटर पे कर लिया करो चेन को ल्यूब। और वॉशिंग करा लिया करो, खासकर मानसून में, क्योंकि बारिश में अगर हमें निकल जाए तो कहीं ना कहीं पानी भरा हुआ मिल जाता है तो दिक्कत आ जाती है और बाइक गंदी हो जाती है चेन पे। और अननेसेसरी जो जगह होती है छोटी छोटी, वहाँ पर मिट्टी विट्टी चली जाती है और फिर वहाँ से भी आवाज़ें आना चालू हो जाती हैं खचर खचर की, तो ये भी है। और भाई अपनी बाइक से प्यार करते हो तो अपनी बाइक के लिए कोई बढ़िया सी पॉलिश और एक बेहतरीन सा क्लॉथ रखा करो। अगर स्पोर्ट बाइक चलाते हो तो बहुत ज़रूरी है, और नॉर्मल बाइक भी चलाते हो तो भी बहुत ज़रूरी है। बाइक अपना चलाओ तो क्लीन रखना तो बनता है भाई। तो अपनी बाइक की केयर करो, और बाइक आपकी थोड़ी सी शोभा बढ़ाएगी, क्योंकि आप जब क्लीन बाइक पर चलोगे तो थोड़ा अच्छा लगेगा, फील अच्छा आएगा आपको भी और लोगों को भी। तो बस यही चीज़ है। अब बाज़ार चलते हैं, वहाँ देखते हैं कि अगर हमारी बाइक का सलूशन मिल जाना चाहिए। खुलवाएंगे नहीं अब इसके ब्रेक को, ऊपर से ही देखते हैं। अगर कोई बंदा बोलता है कि हाँ भैया ये प्रॉब्लम है इसमें, तो उनसे बोलेंगे भैया कर दो। अगर वो श्योर हो जाते हैं कि हाँ भाई हमारे को ये प्रॉब्लम इसमें लग रहा है, ये वाला प्रॉब्लम है, तो ही इसका जो ट्रीटमेंट चालू कराएंगे, वरना इसको कल या परसों में सर्विस सेंटर ले जाएंगे। अरे इन भैया ने और हमको एक और नया वो बता दिया। वो ये है कि ये बोल रहे थे भाई जो इसका जो डिस्क प्लेट है ना, वो थोड़ा सा टेढ़ा है, उसमें लैक है। मैंने कि भाई आपने नया चीज़ बता दिया है। और जब देखा सर्व करके, मतलब ऑब्ज़र्व करके देखा, तो उसमें लगा नहीं, मेरे को तो नहीं लगा, उनको भी नहीं लगा। लेकिन वो चला के गए बाइक, चलाने गए बाइक, तो बोल रहे थे भैया इसमें है, लेकिन जब देखा तो नहीं था, बहुत रेयर था। लेकिन वो सर्विस सेंटर पे ही जाके कंफर्म होगा कि क्या प्रॉब्लम है। मुझे नहीं लगता कि वहाँ से पहले कुछ सोल्यूशन मिलेगा। तो दोस्तों आपने देखा इस बाइक का कोई भी सोल्यूशन हमें नहीं मिला है। कोई भी क्या, एक छोटा सा प्रॉब्लम था इसके फ्रंट वाले डिस्क में, आवाज़ आ रही थी, पता नहीं किस चीज़ की वजह से आ रही थी, लेकिन उसका कोई सोल्यूशन नहीं मिला। अगर आपकी सिटी में इसका सर्विस सेंटर नहीं है भाई, तो इस बाइक को लेना आपके लिए बेकार है भाई, बिल्कुल मत लेना। अगर सिटी में आपके इसका सर्विस सेंटर है तो कोई तो प्रॉब्लम है नहीं, क्योंकि यार इसको लोकल मिस्त्री पकड़ता नहीं है भाई, और पकड़ भी ले तो इसका सॉल्यूशन नहीं निकाल पाता। जैसा कि आपने वीडियो में देखा, मैं इसको 3-4 मिस्त्रियों पे ले चुका हूँ, और शायद उससे 1-2 दिन पहले मैंने और भी दिखाई है ब्लॉग में, तो आपको 1-2 मिस्त्रियों पे दिखाया है। उससे पहले भी मैं 1-2 मिस्त्रियों पे ले जा चुका हूँ, लेकिन मुझे सॉल्यूशन नहीं मिला। अभी भी इसके अंदर आवाज़ बरकरार है जो आवाज़ में आ रही थी। अगला वाला व्हील खच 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 की आवाज़ आ रही है, अगर 40-50 के समथिंग में स्पीड पे पहुंच रहा हूं तो भाई ये प्रॉब्लम है इसमें। अगर आपकी सर्विस सेंटर नहीं है आपकी सिटी में, मत लेना भाई बिल्कुल भी, आपका पैसा बर्बाद जाएगा, आप टेंशन में रहेंगे हमेशा। अब इसको मुझे पता है, या तो आगरा ले जाना पड़ेगा या दिल्ली ले जाना पड़ेगा, तो ये प्रॉब्लम है। 1000-1500 का पेट्रोल लगेगा, एक दिन पूरा ख़राब होगा, और प्लस इसमें जो लगेगा उसका सर्विस चार्ज वगैरह वो देना पड़ेगा, तो भाई कॉस्टली हो जाएगा। अगर बाइक चला रहे हो, कॉस्टली तो वैसे भी होती है बाइक का जो मेंटेनेंस है इन बाइकों का, स्पोर्ट बाइक का, लेकिन इतना भी कॉस्टली नहीं क्या हमारा एक्स्ट्रा पैसा जाए फालतू का। तो कोई भी जो सर्विस सेंटर आपकी सिटी में हो, उस बाइक को चूज़ करो, और इसका कोशिश करो, एप्लीकेशन डालते रहो ऑनलाइन इसके KTM के पे कि हमारी सिटी में इसका सर्विस सेंटर लेके आओ भाई, हमारी सिटी में इसकी बहुत बाइक है। मैं भी ये कोशिश करूँगा कि जल्द से जल्द मैं उनके मेल पर और उनके जो भी अकाउंट्स होते हैं उन पर मैं मेल भेजूँ। तो मैं ये आपको सजेस्ट करूँगा कि आप ना लें भाई, अगर आपके शहर में इसका सर्विस सेंटर नहीं है तो। मिलते हैं किसी अगली वीडियो में एक नई नॉलेज के साथ और एक नए ब्लॉग के साथ। जब तक के लिए क्या करना है, टिल देन बाय बाय।